Hello guys, welcome back to another fresh episode of Foodie since 2002. First of all, I would like to thank each and every one of you for such an amazing response on my first YouTube video. So guys, today we are here at Mukki Ke Zaaike in Sapna Sangeeta locality. The link for the location will be in the description below. मुक्की के जायके एक सेल्फ सर्विस आउटलेट है। सेकेंडली आप यहाँ पे आएँ, सिटिंग अरेंजमेंट वगैरह कुछ नहीं है। आप आपकी 2 व्हीलर से आए, 4 व्हीलर से आए, उस पर बैठें और खाने को एंजॉय करें। गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी फर्स्ट डिश आ चुकी है। ये चीज़लिंग चिप्स है। एक प्लेट चीज़लिंग चिप्स आपको 100 रुपीज़ में पड़ेगी। 100 रुपीज़ के हिसाब से काफ़ी सही क्वांटिटी सर्व करते हैं। तो आइए देते हैं कि एग्जैक्टली चीज़लिंग चिप्स में। सबसे पहले इन्होंने एक सॉस की लेयर डाली है, फिर नीचे कुछ मसाले हैं। इन्होंने बहुत ज़्यादा उसके नीचे चीज़ ग्रेट करके रखा है और उसके नीचे इन्होंने अंकल चिप्स डाली है। और भी अंदर कुछ होगा तो खाने पर मालूम पड़ जाएगा। गाइस, अब मैं चीज़लिंग चिप्स टेस्ट करके बताता हूँ कैसे लग रहे हैं और मेरे रिव्यू देता हूँ। चिप्स टेस्ट में काफ़ी टेस्टी है, बहुत अच्छे लग रहे हैं। मेरा ऑब्जर्वेशन ये है कि इन्होंने इसमें सिर्फ चिप्स और चीज़ नहीं डाला है, कुछ अलग अलग सॉसेस की लेयर्स डाली है। इसमें इन्होंने सेव भी ऐड करी है जो कि काफ़ी अच्छी टेस्ट कर रही है। गाइस, इसमें एक डबल डेकर चिप्स भी आते हैं, वो चीज़लिंग चिप्स ही रहते हैं। उसके ऊपर ये लोग मेयोनीज़ की एक लेयर ऐड कर देते हैं और वो आपको 130 रुपीज़ कॉस्ट करते हैं। तो गाइस, हमने सेकेंडली कोल्ड कॉफ़ी मंगवाई है। ये एक ग्लास कोल्ड कॉफ़ी का आपको 60 रुपीज़ का पड़ेगा। अब आप ज़रा ग्लास पे क्लोज़र लुक लेके देखेंगे तो इन्होंने चॉकलेट सिरप काफ़ी अच्छे से डेकोरेट किया है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है। तो मैं इसको टेस्ट करके बताता हूँ कैसी लग रही है। मेरा फर्स्ट ऑब्जर्वेशन ये है कि कॉफ़ी काफ़ी थिक है, जो कि 60 रुपीज़ में यूजुअली लोग इतनी थिक कॉफ़ी सर्व करते नहीं है। अच्छी लग रही है। सेकेंड, ये कॉफ़ी काफ़ी टेस्टी लग रही है। ऊपर से इन्होंने जो चॉकलेट पाउडर डाला है और साइड में जो चॉकलेट सिरप की कोटिंग है उससे भी टेस्ट काफ़ी एनहांस हो रहा है और अच्छा लग रहा है। थर्डली, मैंने इंदौर में काफ़ी जगह कोल्ड कॉफ़ी पी है, तो मैं इस मुक्की की कोल्ड कॉफ़ी को इंदौर की टॉप 7 बेस्ट कोल्ड कॉफ़ी में लिस्ट कर सकता हूँ। गाइज़, मेरा एक और ऑब्जर्वेशन ये है कि मुक्की की कोल्ड कॉफ़ी में इन्होंने क्रश्ड आइस नहीं डाला है। कई जगह क्रश्ड आइस डाल देते हैं कोल्ड कॉफ़ी में, जिससे कॉफ़ी डाइल्यूट हो जाती है और वो एक्चुअल कॉफ़ी का टेस्ट आ ही नहीं पाता है। इन्होंने बिना क्रश्ड आइस डाले कॉफ़ी को काफ़ी ठंडा रखा है, जो कि अच्छी बात है। ऑल्सो गाइस, आई एम नॉट अ ह्यूज फैन ऑफ बेक समोसाज, बट मुक्की के बेक समोसा आर अ मस्ट ट्राई। यहाँ का रेगुलर समोसा 20 रुपये का मिलता है, चीज़ समोसा 60 रुपीज़ का मिलता है। चीज़ समोसा इज़ अ मस्ट ट्राई हियर। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल फूडी सिंस 2002 है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑल्सो यू कैन फॉलो माई फ्रेंड तरुण खत्री, जो कि ये वीडियो अभी शूट कर रहे हैं, वो म्यूज़िक कवर्स डालता है। उसका इंस्टाग्राम हैंडल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो गाइस, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा एंड प्लीज़ फूडी सिंस 2002 को सब्सक्राइब करिएगा।